Good morning. Good morning, children. Good morning. Aha. Good morning. How are you, Danish? Good morning. Okay, children. Today I am going to tell you a story. ये स्टोरी है राहुल और जंबो एलिफेंट की। आप जानते हो जंबो को? Yes, ma'am. ओहो, ये है एक बेबी एलिफेंट जंबो। देखो देखो देखो, ये है जंबो। हेलो फ्रेंड्स। और ये है जंबो की मम्मा। हेलो। Hello friends. How are you? Hi, hi. Yeah, you all are looking very nice. Mama, कहाँ हैं आप? हाँ जंबो, बोलो बोलो। मम्मा, मुझे खेलने जाना है। मैं जाऊँ? नहीं बेटा, अब तो शाम हो गई है। अब तुम यहीं पर बैठो। प्लीज मम्मा, मेरे फ्रेंड्स मुझे बुला रहे हैं। प्लीज लेट मी गो। आई वांट टू गो प्लीज। नो बेटा, नो जंबो। बेटा आई एम स्केर्ड। अगर तुम बाहर जाओगे, शाम का टाइम है, इतने सारे हंटर्स घूमते रहते हैं, कोई तुम्हें पकड़ कर ले गया तो मैं क्या करूंगी? ओ मम्मा, मैं कोई स्मॉल बेबी थोड़ी ना, अब तो मैं बिग बॉय हो गया हूँ। ओहो जंबो, तुम कहना बिल्कुल नहीं मानते हो। प्लीज घर पे रहो। ओ मम्मा प्लीज प्लीज, ओनली फॉर वन टाइम, लास्ट टाइम प्लीज। ओके, लेकिन टाइम पे घर आना। ओके? ओके मम्मा, बाय, यू आर सो स्वीट, बाय। बाय बेटा। La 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 la. I am an elephant. La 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 la. I am an elephant. La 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 la. I am so happy. La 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 la. Oh, where are my friends? कहाँ हैं सारे? इसी टाइम तो आना था, बट कोई भी नहीं आया। Hey, bunny rabbit, तुम आ गए। Very good. मैं आ गया। और हमें बॉल से प्ले भी तो करना था ना। Very good. But I am so very sorry. आज मेरे पास बॉल नहीं है। ओहो, कोई बात नहीं। ओ, चिंपू नहीं आया अभी तक। Hey friends, मैं आ गया। Bye, चिंपू। Have you brought your ball today? Oh yes, लाया हूँ, मैं लाया हूँ। चलो चलो चलो, let's don't waste time now. Play play play. Here is the ball. Let's play. La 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 la. अरे मुझे भी तो दो बॉल। मुझे तो मैं पास करूंगा बॉल। ये चलो, तुमने मेरी बॉल खो दी। मैंने थोड़ी ना खोई, हम सारे तो बॉल से प्ले कर रहे थे। ओ तो क्या हुआ? डोंट फाइट, मैं लेकर आ रहा हूँ बॉल, तुम बैठ जाओ। Let me go. Let me go. Move from my way. La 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 la. I am an elephant. La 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 la. कहाँ गई बॉल? नहीं मिल रही, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है। ओह, ये मेरे पीछे कौन खड़ा है? मुझे तो डर लग रहा है। मैं क्या करूं? कहाँ जाऊं? कहाँ जाऊं? आप कौन हैं आप? मैं एक हंटर हूँ। हंटर? बट मैंने तो कुछ नहीं किया। प्लीज प्लीज मुझे जाने दो। प्लीज मुझे जाने दो। नहीं, तुम्हें मैं पकड़ने आया हूँ। ओह, मैंने तो कुछ नहीं किया। I am just a small baby. Please let me go. नहीं नहीं, आज तो तुम्हें मैं पकड़ कर लेकर
जाऊंगा। चलो मेरे साथ। ये आपने मेरे ऊपर क्या डाला है? ये एक नेट है जिसको तुम्हें मैंने डालकर तुम्हें बांध कर घर लेकर जा रहा हूँ मैं अपने। प्लीज प्लीज इसे हटा दो, मेरे पैर में चोट लगी है और इट्स सो पेनिंग। प्लीज इसे हटा दीजिए। नहीं नहीं, चलो मेरे साथ मेरे घर। मम्मा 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 प्लीज। चलो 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 चलो, वहाँ पे बंद करो। प्लीज मुझे जाने दो, प्लीज प्लीज, मेरे पैर में दर्द हो रहा है। राहुल, बेटा राहुल, कहाँ हो तुम? हाँ जी पापा। बेटा देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। क्या लाए हैं पापा? चलो मेरे साथ। ओ चलिए। देखो मैं तुम्हारे लिए एक छोटा लिटिल जंबो लाया हूँ। लिटिल जंबो एलिफेंट? बट मैं इस एलिफेंट का क्या करूँगा पापा? तुम इसके साथ खेलोगे बेटा? पापा मैं कैसे खेलूं? देखो वो छोटा सा बेबी है और वो रो रहा है। देखो देखो, प्लीज उसको जाने दो पापा। कोई बात नहीं, तुम इसके साथ दोस्ती कर लो, ये ठीक हो जाएगा। नहीं पापा, मुझे नहीं खेलना उसके साथ। देखो तो वो कितना रो रहा है, आप प्लीज उसे जाने दो ना। अच्छा चलो तुम अभी अपने कमरे में जाओ, कल सुबह बात करेंगे बेटा। चलो ठीक है पापा, गुड नाइट। लगता है पापा सो गए और यही सही टाइम है जब मैं उस जंबो को नेट से निकाल के भेज सकता हूँ। हे जंबो, why are you crying? Don't worry, मैं तुम्हें अभी फ्री करता हूँ। तुम कौन हो? यहाँ से चले जाओ, मुझे मालूम है तुम मेरी हेल्प नहीं करोगे, तुम मुझे पकड़ के आगे ले जाओगे। प्लीज डोंट क्राई, मैं तुम्हें बोल रहा हूँ ना, मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ। जस्ट वेट फॉर 5 मिनट्स, अभी मैं तुम्हारा नेट कट कर देता हूँ। बट प्लीज डोंट क्राई, नहीं तो पापा आ जाएंगे और तुम पापा ने देख लिया तो तुम यहाँ से नहीं जा पाओगे। प्लीज डोंट क्राई। नाउ वेट, लेट मी कट योर नेट। Thank you. You are so sweet. Oh, it's my pleasure. मुझे पता था कि तुम्हें कितना पेन हो रहा होगा, इसीलिए तो मैंने तुम्हें छुड़वा दिया। ओह, लेकिन तुम तो उनके बेटे हो ना? हाँ, मैं उनका बेटा हूँ। फिर भी तुमने मेरी हेल्प की? पर मेरी टीचर ने मुझे बताया था हमें एनिमल्स को बहुत अच्छे से ट्रीट करना चाहिए, बिकॉज दे आर आवर फ्रेंड्स। वो हमारे फ्रेंड्स होते हैं, हमें उन्हें कभी भी हर्ट नहीं करना चाहिए। ओहो, तुम तो बहुत अच्छे हो। थैंक यू, यू आर ऑल्सो वेरी स्वीट। तुम भी बहुत अच्छे हो। अब ऐसा करो, जल्दी से भाग जाओ, तो पापा आ जाएंगे और अगर पापा ने तुम्हें देख लिया तो वो तुम्हें यहीं रख लेंगे। गो नाउ, बाय बाय जंबो, फास्ट रन। बाय बाय। ओके बाय। बाय जंबो, बाय। ओह, अब मैं भी सोने जाऊं? कहीं पापा ने देख लिया कि मैंने जंबो को भेज दिया तो कहीं पापा मुझे डांटने लग जाए। आई शुड गो नाउ, आई एम गोइंग टू स्लीप। गुड नाइट। नेक्स्ट मॉर्निंग। आज की सुबह, अरे ये जंबो कहाँ गया? राहुल, बेटा राहुल कहाँ हो तुम? हाँ जी राहुल। पापा, हाँ जी पापा, आया, वेट अ मिनट। बेटा यहाँ पे जंबो तो कहाँ गया? जंबो? पापा मुझे नहीं पता जंबो कहाँ गया। झूठ मत बोलो बेटा, तुम्हें सब पता है, कहाँ है जंबो? पापा एक्चुअली वो जंबो बहुत रो रहा था तो इसलिए मैंने उसको छोड़ दिया, उसको जाने दिया पापा। He was crying very badly, तो मैंने उसको भेज दिया। सॉरी पापा। तुमने मुझसे पूछा था? नहीं पापा, आपको पता है मेरी टीचर ने मुझे समझाया था कि एनिमल्स आर लाइक आवर फ्रेंड।
चाहिए। आप खुद सोचो, अगर मुझे कोई पकड़ के ले जाए और मुझे बांध दे और मुझे मारे तो आपको कैसा लगेगा? बताओ पापा। बहुत बुरा लगेगा। चलो अच्छा किया तुमने उसे छोड़ दिया। आज मुझे एहसास हो रहा है कि वो मेरी गलती थी। जी पापा, बहुत अच्छा लगा कि आपने अपनी गलती मान ली। यू आर वेरी नाइस पापा। चलो बेटा, अब जाओ तुम अपना खेलने। हाँ जी पापा, बाय। थैंक यू, यू आर वेरी नाइस। बाय पापा। बाय बेटा।